इससे मेरा इंसाफ दिला, दिला। अल्लाह पाक दावा, दावा करने वाले से फरमाएगा अब ये, ये, भी ये, ये भी बेचारा यानी जिस पर दावा किया गया है वो ये बेचारा क्या करे इसके पास तो कोई ने की बाकी नहीं मजलूम यानी मुद्दई दावा करने वाला अर्ज करेगा या अल्लाह मेरे गुना इसके जिम्मे डाल दे आए इतना इरशाद फरमाने के बाद सर्वदी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम रो पड़े और फरमाया वो दिन बहुत अजीम दिन होगा क्योंकि बरोजे قیامت हर एक इस बात का जरूरत मंद होगा कि इसका बोझ हल्का हो अल्लाह पाक मजलूम यानी मुद्दई से फरमाएगा देख तेरे सामने क्या है वर्ज करेगा ए परवरदिगार मैं अपने, अपने, अपने सामने सोने, सोने के बड़े बड़े, बड़े और, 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 और शहर देख रहा हूँ और बड़े बड़े महल्लात देख रहा हूँ जो, जो मोतियों से आरास्ता हैं कहेगा ये शहर और उमदा महल्लात किस पैगंबर के हैं या अल्लाह ये किस सिद्दीक के हैं या शहीद के लिए हैं अल्लाह पाक फरमाएगा ये उसके लिए है जो इनकी कीमत अदा करे बंदा अर्ज करेगा या अल्लाह इनकी कीमत कौन अदा कर सकता कर है अल्लाह पाक फरमाएगा तू अदा कर सकता कर है सकता वो अर्ज करेगा या अल्लाह किस तरह अदा कर सकता हूं अल्लाह पाक फरमाएगा इस तरह कि तू अपने भाई के हुकूक माफ कर दे अल्लाह बंदा अर्ज करेगा या अल्लाह या अल्लाह मैंने सब हुकूक माफ किए अल्लाह पाक फरमाएगा अपने भाई का हाथ पकड़ और दोनों जन्नत में चले जाए फिर सरकारी नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह पाक से डरो और मखलूक में सुलह करवाओ क्योंकि अल्लाह पाक भी बरोज क़यामत मुसलमानों में सुलह करवाएगा सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु taala अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिसाब हो जन्नत में दाखिला या रब पड़ोस खुल्द में सरवर कहो अता या रब आमीन बिजाहिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस रिवायत से एक बात ये मालूम हुई कि क्यामत अभी कायम नहीं हुई

एक बंदा अपना हक तलब करने के लिए दूसरे, दूसरे बंदे के खिलाफ बारगा इलाही में दावा करेगा अफसोस अब ऐसा लगता है कि दीन से दूरी और बेअमली के सबब लोगों ने बंदों के हकूक के मामले को बहुत हल्का समझ लिया याद रहे कि यहाँ किसी अगर किसी ने किसी का हक मारा है तो अक्ल मंदी इसी में है वो यहीं पर अदा कर दिया जाए यहीं पर मुआफ़ करवा लिया जाए वरना आखिरत में शदीद रसवाई का सामना करना पड़ सकता है चुनाचे रसूल हाशिमी मक्की मदनी मुहम्मदी अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़ियामत के दिन तुम लोग जरूर हकदारों को इनके हक सुपुर्द करोगे हत्ता के बेसींग बकरी का सींग वाली बकरी से बदला लिया जाएगा यानी मतलब तो ये है, है कि अगर, अगर तुमने दुनिया में, में, में लोगों के हकूक अदा ना किए तो सिर्फ तो हर सूरत, सूरत में क़ियात में अदा करोगे यहाँ दुनिया में माल से और आखिरत में अमाल से तो लिहाजा बेहतरी इसी में है कि दुनिया में ही अदा कर दो वरना पछताना पड़ेगा अल्लाह पाक अमल की तोहफी कता फरमाए आमीन सल